गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज हम लोग एक नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं और ये टॉपिक है आपका कोडिंग डिकोडिंग। काफ़ी बेसिक टॉपिक है, लेकिन इतना ध्यान रखेंगे चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो, एसएससी हो, बैंकिंग हो, डीएसएसबी हो, केवीएस हो, क्लैट हो, लॉ का कोई भी पेपर हो या कोई भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन हो, कोडिंग डिकोडिंग से आपके क्वेश्चंस रहेंगे ही रहेंगे। सबसे पहला चीज़ है कि कोडिंग डिकोडिंग में इसकी बेसिक चीज़ें समझ लीजिएगा। इसका बेस जो होता है वो होता है अल्फ़ाबेटिकल सीक्वेंस, अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़। अगर आपको अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ आपको पता है तो आपको कोडिंग डिकोडिंग में भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। दूसरा चीज़ है कि इसमें कुछ सेट पैटर्न्स होते हैं। अगर कुछ 4-5 टाइप की पैटर्न्स को आप समझ लें तो उतने ही पैटर्न में से आपको क्वेश्चंस आते हैं। तो सबसे पहला चीज़, कुछ बेसिक चीज़ें इसमें समझते हैं कि अल्फ़ाबेटिकल कोडिंग डिकोडिंग शुरू करने के लिए अल्फ़ाबेट का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है। तो अल्फ़ाबेटिकल कहने का मतलब है कि ये जो अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ हैं ABCD, A से लेके Z तक, ये आपको फॉरवर्ड से और बैकवर्ड से पूरी तरह से याद होना चाहिए। इसको याद करने के लिए मैंने अल्फ़ाबेट टॉपिक में ये चीज़ बताया था कि इसे कैसे दोनों साइड से याद कर सकते हैं आप, लेकिन मैं यहाँ भी रिपीट कर रहा हूँ। देखिए, इस साइड से लेफ़्ट होता है, यानी लेफ़्ट साइड से आप देखेंगे तो A फर्स्ट पोजीशन पे आएगा और Z 26 पोजीशन पे आएगा। इस साइड से राइट होता है, राइट साइड से आप देखेंगे Z फर्स्ट पोजीशन पे और A 26 पोजीशन पे आता है। तो सबसे पहला चीज़ है कि लेफ्ट साइड से हर एक अल्फ़ाबेट की पोजीशन आपको पता होने चाहिए कि किस पोजीशन पे कौन सा अल्फ़ाबेट होता है। इसके लिए ये 5 अल्फ़ाबेट याद रखने के लिए मैंने बताया था कि EJOTY, ये जो टी आप याद रखेंगे ये बेसिकली है कि ये 5th पोजीशन पे, ये 10th पोजीशन पे, 15 पे, ये 20 पे है और ये 25th पोजीशन पे। यानी 5-5 के लेटर के गैप वाले जितने भी अल्फ़ाबेट होते हैं उसे आपने याद कर लिया कि EJOTY होता है 5, 10, 15, 20, 25। बेनिफिट इससे ये मिलेगा कि सपोज अगर मैंने क्वेश्चन पूछा कि F की पोजीशन क्या है, ऑटोमेटिक क्लिक करेगा, ई के बाद एफ आता है यानी 516 पोजीशन पे। आर की पोजीशन क्या होगी, तो ओ पी क्यू आर होता है, तो ओ का देखिए 15 है, 15 और 3 18 पोजीशन पे आपका आर होगा। तो इन 5 अल्फ़ाबेट के आगे और पीछे जाके आप किसी भी अल्फ़ाबेट की पोजीशन बता सकते हैं कि किस पोजीशन पे कौन सा अल्फ़ाबेट होता है। तो ये तो आप फॉरवर्ड से याद कर लिए। बैकवर्ड से याद करने के लिए मैंने सिंपल बोला था कि अगर किसी की भी अल्फ़ाबेट की पोजीशन आपको पता करना हो, सपोज अगर एफ़ की ही पीछे से पता करना हो, यानी जेड से आप काउंट करोगे तो एफ़ किस पोजीशन पे आएगा, तो इसको पता करने के लिए किसी भी अल्फ़ाबेट का बैकवर्ड साइड से पता करना हो। टोटल नंबर होते हैं 26, लेकिन आप क्या कीजिएगा 27 में से इसकी एक्चुअल पोजीशन माइनस कीजिएगा, यानी ये पीछे से 21वें पोजीशन पे होगा। फॉरवर्ड से एफ कितने पे है, तो 6ठे पोजीशन पे, और बैकवर्ड से कितने पे है, तो 21वें पोजीशन पे। इसी तरह आर का है, तो आर का अगर मुझे बैकवर्ड पोजीशन निकालना हो तो 27 में से इसकी एक्चुअल पोजीशन कितनी है 18, 18 को माइनस कर दीजिए, यानी ये पीछे से 9वें पोजीशन पे होगा। इसी तरह किसी भी अल्फ़ाबेट का ओ का अगर पता करना हो, ओ फॉरवर्ड से कितने पोजीशन पे 15, बैकवर्ड से मुझे पता करना हो तो 27 माइनस 15 कर दीजिएगा, यानी पीछे से ये 12 पोजीशन पे होगा। ध्यान रखेंगे 27 में से किसी भी की भी अल्फ़ाबेट की फॉरवर्ड वाली पोजीशन माइनस कीजिएगा, बैकवर्ड से पता चल जाएगा। तो इससे आपको किसी भी अल्फ़ाबेट का फॉरवर्ड से और बैकवर्ड से दोनों साइड से पोजीशन पता चल जाएगा। और इतना ध्यान रखेंगे, एक चीज़ और भी ध्यान रखेंगे कि किसी भी अल्फ़ाबेट का फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों मिला के टोटल सम कितना होना चाहिए, तो 27 होना चाहिए। जैसे देखिए 6 और 21, फॉरवर्ड से एफ कितने पे है 6 पे, बैकवर्ड से कितने पे है 21 पे, तो टोटल कितने हो गए 21 + 6 27। इसी तरह आप देखिए आर कितने पे है 18 पे, बैकवर्ड से कितने पे है 9 पे, तो 9 और 18 कितने हो गए, तो 27। इसी तरह ओ फॉरवर्ड से 15 पे है, बैकवर्ड से 12 पे, तो 15 और 12 कितने हो गए 27। तो ध्यान रखेंगे किसी भी अल्फ़ाबेट की पोजीशन फॉरवर्ड और बैकवर्ड से अगर जोड़ेंगे तो वो 27 आना चाहिए आपका। तो इससे आप किसी भी अल्फ़ाबेट की फॉरवर्ड और बैकवर्ड से पोजीशन पता कर सकते हैं। ध्यान रखेंगे कोडिंग डिकोडिंग में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है इन अल्फ़ाबेट की पोजीशन का। अगर ये अल्फ़ाबेट की पोजीशन फॉरवर्ड बैकवर्ड सभी कुछ तो याद है तो आपको काफ़ी कम समय लगेगा इसकी सारी चीज़ें, सारे सीक्वेंस समझने में। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। अब हम डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस लेते हैं, उन्हीं क्वेश्चंस के थ्रू हम सारे टाइप और सारी चीज़ें डिस्कस करते चलेंगे। ठीक है, जैसे देखिए ये आपके स्क्रीन पे पहला क्वेश्चन लिख रखा है कि टर्मिनल का कोड इसने ये दिया है तो क्रेडिबल का कोड पूछा है।
सिंपल ध्यान रखिएगा, जब भी जिसका भी कोड आपको दे उसके नीचे आप उसका कोड लिख लीजिएगा। जैसे टर्मिनल का कोड दिया है आपको SDQL, ये आपको दिया है। जस्ट इसके नीचे लिखेंगे तो आपको अल्फाबेटिकल सीक्वेंस आपको कुछ ना कुछ पता चल जाएगा, ठीक है। या तो आप ऐसे भी विजुलाइज कर सकते हैं या फिर अल्फाबेटिकल पोजीशन लिख के भी आप विजुलाइज कर सकते हैं। जैसे देखिए टी का कितना होता है 20, ई का 5, आर का 18, एम का 13, आई का 9, एन का 14, ए का 1, एल का 12। इसी तरह यहाँ भी लिखेंगे एस का 19, डी का 4, क्यू का 17, ये 12, जे 10, ओ 15, ठीक है, ये बी 2 और एम 13। अगर आप नंबर लिख लेंगे ऑटोमेटिक आपको सीक्वेंस दिख रहा है। जैसे देखिए यहाँ 20 से 19 हुआ यानी -1, यहाँ 5 से 4 हुआ यानी -1, 18 से 17 हुआ -1, 13 से 12 हुआ -1। इन 4 में तो क्या चल रहा है, -1 के सीक्वेंस चल रही है। इन 4 में देखिए 9 से 10 गया यानी यहाँ +1 हुआ, एन से वो गया यानी +1 हुआ, ए से बी गया +1 हुआ, यहाँ पे भी +1 हुआ। आपको सीक्वेंस पता चल गया कि इन 4 में -1 चल रहा है, इन 4 में +1 चल रहा है, ठीक है। तो सेम सीक्वेंस इसमें आप लगा लीजिए। यहाँ पे आपका क्या था, क्रेडिबल का कोड चाहिए। सबसे पहले 4 में -1 करते हैं, इन 4 में -1 और इन 4 में +1, ये -1 और ये +1 कीजिए। तो C से पहले क्या आएगा, तो B आएगा। R से पहले क्या आएगा, तो Q आएगा, ठीक है। E से पहले क्या आ जाएगा, तो E से पहले आपका D आएगा, या D से पहले क्या आएगा, तो C आएगा। देखिए यहाँ पे -1 किए, -1 किए, -1 किए, ये भी -1 हुआ। इन 4 में +1 करना, तो I के बाद क्या आएगा, तो J आएगा, B के बाद क्या आएगा, C आएगा, L के बाद M, E के बाद F। तो ये आपका कोड निकल गया और यही आपका आंसर है, ठीक है। तो देखिए अल्फाबेटिकल सीक्वेंस आपको पता है तो काफ़ी आसानी से आप सभी का कोड पता कर सकते हैं। अभी और क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, लेबर का कोड ये दिया है तो कैंडिड का कोड क्या होगा। तो मैंने सिंपल बोला, जो जिसका भी कोड दिया उसको नीचे लिख लीजिए। अगर आपको अल्फाबेटिकल सीक्वेंस पता है तो आप डायरेक्टली भी कर सकते हैं, अदरवाइज आप अल्फाबेटिकल सीक्वेंस लिख लीजिए, KL, ठीक है, ये 1, B का 2, O का 15, T U 21, R का 18। यहाँ पे अगर हम लिखेंगे 2, J K, ये 11, ये 2, ये 1, ये 16, ये 20 और ये 19। अब देखिए ये 12 से 11 हुआ -1, ये 1 से 2 हुआ यानी +1, फिर 2 से 1 हुआ -1, 15 से 16 हुआ +1, ये 21 से 20 हुआ -1 और ये फिर +1, यानी एक +1 में, एक -1 में जा रहा है, दूसरा +1, फिर -1 +1 -1 +1 के सीक्वेंस चल रहा है। तो सेम चीज़ इसमें भी कर देते हैं। ये कोड क्या है, कैंडिड का आपको निकालना है, ठीक है। तो पहले क्या गया -1, तो C से जाएगा B, फिर +1, ठीक है, ये -1 गया +1, तो A का B, फिर ये N में -1 जाना है तो MN, फिर ये +1 जाना है तो DE, ये -1 जाना है तो HI, और ये +1 जाना है तो DE। तो ये आपके पास सीक्वेंस मिल गया। इसको यहाँ -1 किए, फिर +1 किए, फिर -1 किए, फिर +1 किए, फिर -1, फिर +1। तो सीक्वेंस एक बार आपको पता चल गया तो किसी का भी कोड निकालना काफ़ी आसान हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ये आपको दिया है मदर्स का कोड, ये कोड दिया है। अगर इसमें सीक्वेंस देखिए, यहाँ पे सबसे पहले अल्फ़ाबेटिकल पोजीशन लिख लेते हैं। ये 13 है, ये 15 है, ये T का 20 है, ये 8, ये 5 और ये 18, ये 19। यहाँ पे अगर लिखें 15, ये 13, ये V 22, ये G यानी ये 7, ये भी 7 और ये आपका हो गया है 16 और ये 21, ठीक है। सभी की अल्फ़ाबेटिकल पोजीशन लिखें। अब देखिए 13 से 15 गया यानी +2 गया, फिर 15 से 13 गया यानी -2 गया है, यहाँ +2 फिर -2, फिर 20 से 22 हुआ है यानी +2। सेंटर एलिमेंट, ये सेंटर एलिमेंट -1 ही गया, 8 से 7, GH यानी -1 गया सेंटर एलिमेंट। फिर EFG ये
+2 गया है, ठीक है, फिर ये -2 गया और ये फिर +2 गया, यानी +2 -2 +2 -2 का सीक्वेंस तो चल रहा है, लेकिन सेंटर एलिमेंट -1 जा रहा है। तो सेम सीक्वेंस आपको यहाँ पे भी करना है। तो ये क्या है ब्राउड का, तो ये 2, ये 18, ये 15, 21, ये FG 7, ये 8 और ये 20। तो सबसे पहले देखिए क्या किया, +2 गया है, तो यहाँ पे भी +2 करेंगे, तो B का D आ जाएगा +2, फिर ये -2 करेंगे तो 16 आ जाएगा, तो P QR, ठीक है, फिर +2 करेंगे तो 15 2 17 Q आ जाएगा। फिर अब देखिए ये सेंटर एलिमेंट है, सेंटर एलिमेंट क्या जाना है -1, तो -1 करेंगे 20 यानी T आएगा। फिर ये क्या करना है +2, तो 7 से 9 आएगा यानी I, फिर -2 तो FGH, ठीक है, फिर +2 UV, ठीक है। तो ये आपका सीक्वेंस मिल गया पूरी तरह से, ठीक है। तो और यही आंसर है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कंप्यूटर का कोड दिया है, ये कोड दिया। सबसे पहले अल्फ़ाबेटिकल सीरीज लिखते हैं, ये 3 है, ये 15 है, ये 13 है, ये 16 है, ये 21, ये 20, ये 5 और ये 18। इसका भी लिखते हैं, तो ये 24, ये 12 और ये आपका हो गया 14, ये हो गया आपका 11, ये हो गया 6, ये हो गया आपका 7, ये हो गया आपका 22 और ये हो गया आपका 9। तो आप अगर सीक्वेंस देखेंगे तो ये फॉरवर्ड से थर्ड पोजीशन पे है, बैकवर्ड से थर्ड पोजीशन पे है। अगर मैंने क्या बोला, फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों को मिला के कितना होना चाहिए 27। तो ये देखिए ये थर्ड पोजीशन, ये 24 पोजीशन, यानी सम कितना हो रहा है 27 हो रहा है। ये 15 और 12 यानी ये भी सम कितना हो रहा है 27। 13 14 यानी सम कितना हो रहा है 27। 16 11 सम कितना हो रहा है 27। ये भी कितना हो रहा है 27, ये भी आपका 27, ये भी आपका 27 हो रहा है और ये भी 27 हो रहा है। यानी सभी अल्फ़ाबेट का फॉरवर्ड और बैकवर्ड पोजीशन 27 हो रहा है, यानी एक अल्फ़ाबेट फॉरवर्ड से लिया हुआ, दूसरा बैकवर्ड से लिया हुआ, तभी ये टोटल 27 आ रहा है। तो इसी तरह आपका मेडिसिन का है, सबसे पहले पोजीशन लिख लेते हैं, एम का 13, ये 5, ये 4, ये 9, 3, 9, 14 और ये 5। सम क्योंकि 27 आना चाहिए, तो 13 में कितना जोड़ेंगे तो 14 जोड़ना होगा। तो 14 अगर जोड़ेंगे तभी आ जाएगा 27 आएगा, यानी 14 पे क्या होता है तो n। ये 5 है तो 5 में कितना जोड़ेंगे कि आपका 27 आए, तो 22 में जोड़ेंगे तो 22 पे क्या होगा TUV, ठीक है। ये 4 है, 4 में कितना जोड़ेंगे तो 27 आएगा, तो 23 और 4 27, 23 पे क्या होता है तो W। ये 9 है, 9 में 18 जोड़ेंगे तो 27, 18 पे क्या होता है तो R। ये 3 है तो 3 में कितना जोड़ेंगे तो 24, यानी ये हो जाएगा आपका X, ठीक है। ये 9 है तो 9 में 18 जोड़ेंगे तो 27 होगा, यानी R। और ये n है, यानी 13 जोड़ेंगे तो 13 पे होगा m। ये 5 है, यानी 5 में 22 जोड़ेंगे तो 22 और 5 27, यानी TUV। तो ये आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो सिंपल देखिए, दोनों का सम 27 होना चाहिए, यानी फॉरवर्ड और बैकवर्ड से सेम पोजीशन पे वो अल्फ़ाबेट उठाया हुआ है, ठीक है। देखिए ऑर्गेनिज्म का ये आपको दिया हुआ है, अगर यहाँ पे देखेंगे तो सिंपल RO GA NI और NM, ठीक है। ऑटोमेटिक आपको सीक्वेंस दिख रहा है, बेसिकली ये RO है, OR है, RO कर दिया है, GA है, AG कर दिया है, NI है, IN कर दिया है, SM है, MS कर दिया। तो सिंपल दो को ये स्वैप किया हुआ, तो इसका भी क्या आ जाएगा BO का OB हो जाएगा, AR का RA हो जाएगा, DI का ID हो जाएगा और NG का GN हो जाएगा। तो ये आपका करेक्ट आंसर है। तो कई बार आपको कुछ ज़्यादा ही सोच लेते हैं, कुछ होता नहीं है, जस्ट यहाँ पे देखिए दो अल्फ़ाबेट को लेके स्वैप किया हुआ है, ठीक है। तो ये भी सीक्वेंस आपका हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या दिया हुआ है, ये रिक्वेस्ट का कोड दिया हुआ है, लेकिन यहाँ रिक्वेस्ट का कोड अगर देखेंगे तो कुछ अल्फ़ाबेट भी है, कुछ नंबर्स भी हैं। यहाँ देखिएगा कुछ अल्फ़ाबेट भी है, कुछ नंबर्स भी हैं। अगर अल्फ़ाबेट का देखेंगे तो R से S हो रहा है,
Q से R हो रहा है, फिर ये नंबर छोड़ दीजिए S का T और T का U, यानी कुछ अल्फ़ाबेट में तो +1 की सीक्वेंस चल रहा है। नंबर आपको कहाँ से आया है? देखिए E का 2 आ रहा है, U का 5 आ रहा है, E का फिर 2 आ रहा है। तो इसको करने के लिए देखिए आपके पास 5 वोवेल होते हैं, A E I O U, ये 5 वोवेल होते हैं। इसको 1 2 3 4 और ये 5, ये 5 वोवेल को 5 नंबर प्रोवाइड कर दिए। अब देखिए यही नंबर रिप्लेस किया हुआ, E का 2 होता है, यहाँ E का 2 डाला हुआ है, U का 5 होता है, यहाँ U का 5 डाला हुआ है, E का फिर 2 होता है, E का 2 डाला हुआ, यानी जो कॉन्सोनेंट है उसको +1 कर रहा है, जो वोवेल है उसको ये वाला नंबर प्रोवाइड कर रहा है। इसी तरह एसिड का आपसे पूछा था, तो ए क्योंकि वोवेल है तो वोवेल पहला पोजीशन पे होता है, सी कॉन्सोनेंट है तो सी का डी हो जाएगा, फिर आई वोवेल है तो ये आई का 3 हो जाएगा, डी कॉन्सोनेंट है तो डी का 3 हो जाएगा, तो 1D 3E इसका सीक्वेंस है। तो ये भी सीक्वेंस आप ध्यान रखेंगे, यह सभी चीज़ है, वोवेल और कॉन्सोनेंट का कॉन्सेप्ट भी दे सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट दिया है, नेक्स्ट सीक्वेंस है रोमिंग का कोड ये दिया हुआ। तो अगर यहाँ सीक्वेंस देखेंगे तो देखिए आर को इधर ले गया है, ए को इधर ले गया, जस्ट इंटरचेंज कर दिया है। इसी तरह आई को इधर ले गया है, जी को इधर ले गया है, जस्ट इंटरचेंज किया हुआ है डायगनली। फिर सेंटर एलिमेंट किया गया, ओ का पी यहाँ +1 गया है, फिर m का n यहाँ भी +1 गया है, n का o यहाँ पे भी +1 गया। दैट मीन्स सेंटर एलिमेंट +1 जा रहा और बाकी 3 का पेयर ये बना है, ये 3 का और ये 3 का, दोनों में डायगनली चेंज भी किया है और सेंटर एलिमेंट को +1 कर दिया। तो सेम चीज़ यहाँ पे करते हैं, इन 3 का पेयर और ये 3 का पेयर, p इधर आ जाएगा, a इधर आ जाएगा, ठीक है, इसी तरह e इधर आएगा, u इधर आएगा। अब सेंटर एलिमेंट L का m +1 किए, T का u +1 किए, A का B +1 किए, ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, तो ये भी चीज़ हो सकता है कि डायगनली स्वैप कर सकता है और सेंटर एलिमेंट को +1 या +2 सीक्वेंस चला सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट आपको लिखा हुआ है ऑर्बिटल का कोड जो दिया है ये CSPHMBU दिया है। ठीक है, क्या सीक्वेंस चल रहा है देखिए, यहीं पे आपको दिखेगा O का P, जब आप इसके नीचे लिखेंगे ऑटोमेटिक आपको कुछ ना कुछ सीक्वेंस दिखेगा, B का C, R का S, इन 3 में +1 गया है लेकिन जा क्या रहा है, डायगनली जा रहा है। इसी तरह T का U, A का B, L का M, इन 3 में भी +1 गया है और डायगनली गया। सेंटर एलिमेंट 9 से ये 8 हो रहा है यानी -1 हो रहा है। ठीक है, तो बाकी 3 का पेयर डायगनली +1 गया है और सेंटर एलिमेंट -1 गया। सेम चीज़ यहाँ पे करते हैं, इन 3 का पेयर, इन 3 का पेयर, C का क्या जाएगा, तो ये D जाएगा, A का B और H का I, इसी तरह G का H, R का S, E का F, सेंटर एलिमेंट माइनस जाना है तो Q का R। तो ये आपका कोड हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्ट्रीम का कोड दिया है QSRNBF। यहाँ का सीक्वेंस सबसे पहले देखिए, देखिए R का S गया यानी यहाँ -1 गया है, Q का R गया यहाँ भी माइनस, लेकिन सेंटर S का T, इन 3 में क्या गया है, -1 की सीक्वेंस चल रही है डायगनली। यहाँ देखिए E का F, A का B, M का N, इन 3 में +1 की सीक्वेंस चल रही है लेकिन डायगनली। तो सेम चीज़ यहाँ पे करते हैं, B का क्या जाएगा यहाँ पे, क्योंकि देखिए R का S -1 गया तो A का B, ये Q का R, ये N O। ठीक है, इन 3 में क्या किया, -1 का सीक्वेंस किए, इन 3 में +1 का सीक्वेंस कीजिए, I का J, G का H, N का O। तो ये आपका सीक्वेंस चल रहा है, 3 में डायगनली -1 और 3 में डायगनली +1 का सीक्वेंस चल रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ये ब्राइटन का। ठीक है, अगर यहाँ पे देखेंगे तब भी आपको इन 4 में सीक्वेंस दिख रहा है और ये 4 में सीक्वेंस दिख रहा है। देखिए B का C गया है, R का S गया है, I का J गया है और G का H गया है, यानी इन 4 में +1 जा रहा है डायगनली। यहाँ देखिए G का H, S का T, D का E और M का N, इन 4 में -1 गया है डायगनली। तो आपको निकालना है कंप्लीट का कोड। सबसे पहले
+1 करते हैं तो C का D, O का P, M का N, P का Q, ठीक है। इन 4 में -1 तो L से पहले KL, ठीक है, E से पहले DE, ठीक है, ST और DE, तो ये आपके पास कोड हो गया, ठीक है। ये D है आपका, ठीक है, QNPDDSDK, ठीक है। ये क्वेश्चन, ये आंसर है आपका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सब्सटेंस का ये कोड दिया है, तो सबसे पहले इसको लिखते हैं। यहाँ का सीक्वेंस देखेंगे तो यहाँ पे अगर इन 4 में देख रहे हैं तो A का B, N का O, C का D, E का F, इन 4 में +1 जा रहा है डायगोनली। इन 4 में अगर देखेंगे तो R का S, T का U, A का B, R का S, इन 4 में जा रहा है -1 डायगोनली। तो सेम सीक्वेंस है, इसी को करते हैं हम यहाँ पे। यहाँ पे देखिए इन 4 में -1 और इन 4 में +1, तो -1 करते हैं। ये S का T, ठीक है, D का E और ये M का N और S का T, ये क्योंकि -1 गया, S का T, M का N, D का E, S का T, सेंटर एलिमेंट +1 हुआ तो GHI, ठीक है, ये +1 जा रहा है। O का P, U का V, S का T और E का F, तो ये सीक्वेंस आपका ये कोड हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बर्डन का आपको ये कोड दिया है तो इसको लिख लेते हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो इन 3 में देखिए A का B, Q का R, N का O, इन 3 में -1 गया है डायगोनली। A का B ये +1 गया है सेंटर एलिमेंट, फिर D का E, E का F, N का O, इन 3 में +1 गया है, ठीक है। सीक्वेंस आपको पता चल गया। तो डेस्कटॉप का इन 3 में -1 जाना है तो C का D, ये D का E, ये S से पहले R S, ठीक है। सेंटर एलिमेंट +1 गया है तो K का J के L, फिर T का U, O का P, P का Q, तो ये आपका डिकोड हो गया कोड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ओरिएंटल का कोड ये दिया है तो कॉर्डले का ये पूछा है, तो इसको कोड हम लिख लेते हैं। अगर इसका कोड देखेंगे तो ये आपको 3 या 4 में जा नहीं रहा। बेसिकली देखिए ये O का P गया है, R का S गया है, I का J गया, E का F, N का O, T का U, A का B, L का M, यानी ये पूरा का पूरा डायगोनली +1 गया है, ठीक है। तो इसी तरह इसको हम कर लेते हैं, ठीक है। C का क्या जाएगा D, O का P, W का X, A का B, R का S, D का E, L का M, Y का Z, तो ये आपका कोड डिकोड हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन का कोड देखते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है, ठीक है। अब इसमें अगर कोड देखेंगे तो देखिए ये बेसिकली हो क्या रहा है, इन 3 का कोड यहाँ पे है, R का S, N का O, K का L, और ये गया है -1 का सीक्वेंस। सेंटर एलिमेंट D का C हो रहा है, ये भी -1 गया, और ये 3 का कोड आपको यहाँ पे I का J, E का F, R का S, यानी ये +1 चल रहा है। यानी ये 3 -1 जाके यहाँ गया, ये 3 +1 जाके यहाँ गया, सेंटर एलिमेंट -1 जा रहा है। तो सेम हम इसका निकालते हैं। इन 3 का +1 यहाँ आना है। जैसे देखिए I का J तो O का क्या आएगा P, U का V, S का T, सेंटर एलिमेंट क्या जा रहा है -1 जा रहा है, तो I से पहले HI, ठीक है, यहाँ तक हो गया। अब ये 3 का +1 यहाँ जाना है। जैसे देखिए R का S गया तो G का 7 होता है तो FG, E का 5 होता है तो DE, M का 14 होता है तो ये 13 MN, तो ये आपका कोड डिकोड हो गया। इन 3 का -1 यहाँ है, इन 3 का +1 यहाँ है, सेंटर एलिमेंट -1, ठीक है। तो ये आपका कोड निकल गया, ठीक है।
यहाँ देखिए ये 2 2 4 2 6 दिया है, लेकिन यहाँ 2 2 4 2 6 और ये 7 कोड दिया है। अब इसमें ये भी चीज़ हो सकती है कि यहाँ 6 दे, यहाँ 7 दे या 8 दे दे, कुछ भी सीक्वेंस हो सकता है। तो यहाँ देखिए x का y गया, q का r गया, s का t गया, d का e गया, n का o गया, o का p गया है। यहाँ तक तो इन सभी का कोड मिल गया, ठीक है, कि -1 का सीक्वेंस चल रहा है, ठीक है। और ये +1 करके एक एक्स्ट्रा जोड़े हुए, देखिए p का q जोड़े हुए हैं, जो कि एक एक्स्ट्रा जोड़े हुए +1 करके। तो इसी तरह मोर का चाहिए, तो सबसे पहले इन सब में तो -1 कीजिए, d का e, s q का r, ये o का, n का o, और ये 13 यानी 12 के l का m, और फिर m का एक प्लस करके n जोड़ दिए, ठीक है। इन 4 में -1 गया, देखिए ये 12 से 13 l m n o q r d e, और ये m जो है m का एक +1 किए तो n, तो ये इसका कोड हो गया, ठीक है। क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन जो टाइप है ये बड़ा इजी टाइप पूछता है, जिसमें जस्ट कॉपी पेस्ट किया हुआ रहता है। ब्रेक का कोड ये दिया है, काइट का कोड दिया है, तो रिप का कोड पूछा है। कई बार लोग इसमें ज़्यादा दिमाग लगाते हैं, लेकिन इसमें कुछ हुआ नहीं है, जस्ट कॉपी पेस्ट किया हुआ है। जैसे आपका रिप का कोड पूछा है, तो आर किस में, इसमें सेकेंड पोजिशन में है, तो यहाँ पे क्या है 1 है, तो 1 लिख लीजिए। आई इसमें देखिए, आई का ये सेकेंड पोजिशन है, इस वर्ड में है, तो ये 7 है। बी फिर किस में, इसमें है, तो ये 5 है, तो 1 7 5। तो जस्ट ये कॉपी पेस्ट किया हुआ रहता है, जस्ट इसका कोड उठा के यहाँ पे आप पेस्ट कर दीजिएगा, ठीक है। इसी तरह एक और क्वेश्चन देखिए, गिव का कोड ये दिया है, फेल का कोड ये दिया है, तो लीव का कोड पूछा है। तो सिंपल देखिए, एल आपका किस में है, तो इसमें है, एल लास्ट पे है, तो ये 9 ले लिए। ई जो है इसमें, इसका लास्ट में है, तो ये कॉपीराइट ले लिए। ए जो है इसमें सेकेंड पोजिशन पे, तो ये 2 हो गया, और एफ जो है इसमें है, ये % हो गया, तो ये आपका कोड हो गया। तो ये जो टाइप होता है काफ़ी इजी टाइप होती है, सिंपल कॉपी पेस्ट किया हुआ रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, ये भी काफ़ी इजी टाइप का क्वेश्चन है, लेकिन कई बार स्टूडेंट इसमें गलती करते हैं, और एसएससी वगैरह सभी एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन पूछ देता है। काफ़ी इजी टाइप है, लेकिन कई बार ये क्वेश्चन पूछता है, तो इसकी भी नॉलेज रखिए। जैसे यहाँ क्वेश्चन देखिएगा, सिंपल लिख रखा है, इफ ब्लैक इज कॉल्ड रेड, रेड इज कॉल्ड वाइट, वाइट इज कॉल्ड ब्राउन, ब्राउन इज कॉल्ड येलो, येलो इज कॉल्ड ब्लू, ब्लू इज कॉल्ड ग्रीन। तो यहाँ एक क्वेश्चन इसके लास्ट में पूछा है कि देन व्हाट इज द कलर ऑफ मिल्क। सिंपल आप देखिए, मिल्क का कलर क्या होता है, तो वाइट होता है, सादे रंग का दूध होता है। लेकिन अगर यहाँ वाइट मार्क करेंगे तो आप गलत हो जाएंगे। सिंपल आप देखिए कि इस कोड लैंग्वेज में वाइट को क्या बोला है, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो लिख रखा है कि वाइट इज कॉल्ड ब्राउन, तो इसका आंसर वाइट ब्राउन होगा। तो ये ब्राउन आपका करेक्ट आंसर है। सिंपल, मिल्क का कलर वाइट होता है, लेकिन वाइट को यहाँ पे क्या बोला हुआ, तो वाइट इज कॉल्ड ब्राउन, तो ब्राउन आपका आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन इसी टाइप का देखते हैं। देखिए लिखा कहा कि ग्रीन इज कॉल्ड व्हाइट, व्हाइट इज कॉल्ड येलो, येलो इज कॉल्ड ब्लू, ब्लू इज कॉल्ड पिंक, पिंक इज कॉल्ड ब्लैक, देन व्हाट इज द कलर ऑफ मिल्क। अब फिर से पूछा है कि मिल्क का कलर क्या है, तो मिल्क नॉर्मली क्या होता है, तो व्हाइट कलर का होता है। लेकिन अब देखना है कि यहाँ व्हाइट इज कॉल्ड क्या बोला है, तो यहाँ पे देखिएगा व्हाइट इज कॉल्ड लिखा हुआ है येलो, तो इसका आंसर हो जाएगा येलो। तो ये भी टाइप आई थिंक आपको समझ में आ गया हो, काफ़ी इजी टाइप है। बस इसमें देखना है कि इसका कोड, इस कलर का कोड या क्या दे रखा है यहाँ पे, ठीक है। तो इतना टाइप अगर आप कर लेते हैं कोडिंग डिकोडिंग में, तो बेसिक आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। और नॉर्मली इसी बेस पे आपको जनरल कॉम्पिटिशन्स में क्वेश्चंस होते हैं कोडिंग डिकोडिंग के, ठीक है। नेक्स्ट जो वीडियो हम लोग करेंगे, उस वीडियो में हम मिक्स लेटर कोडिंग करेंगे, जो कि आपको IBPS क्लर्क वगैरह में भी क्वेश्चंस आते हैं मिक्स लेटर कोडिंग का, और DSSB NVS में भी क्वेश्चंस आते हैं, क्लैट में क्वेश्चंस आते हैं मिक्स लेटर कोडिंग का। तो नेक्स्ट वीडियो में आप मिक्स लेटर कोडिंग आप देख लें, ठीक है। ओके, थैंक यू।